सभी मित्रों को नमस्कार। आइए बात करते हैं मकर राशि के जातक जातिका स्त्री पुरुष के नेचर स्वभाव के संबंध में। मकर राशि स्त्री जातिका ईर्ष्या एवं प्रतिस्पर्धा की भावना इनके अंदर रहती है। स्वच्छंद प्रकृति, स्वयं पर अंकुश इनको सहन नहीं होता। चूंकि इस राशि का स्वामी शनि है, विचारशील महत्वाकांक्षी स्त्री मानी जाती हैं। दूसरों के उपहास उड़ाने में कई बार ये स्वयं उपहास की पात्र बन जाती हैं। प्रेम के क्षेत्र में अत्यंत तेज होती हैं। आंतरिक परिवेश की अपेक्षा बाह्य परिवेश इनको अधिक प्रिय होता है। गृहस्थ जीवन में सफलता के साथ कुछ बाधाएं भी रहती हैं। बात करते हैं मकर राशि के पुरुष जातक के स्वभाव के विषय में। गंभीर, परिश्रमी, महत्वाकांक्षी, धैर्यवान, साथ ही व्यसनशीलता एवं अपव्यय के कारण आर्थिक संघर्ष भी जीवन में आ जाता है। स्वार्थी स्वभाव, लापरवाही से अपकीर्ति, सिद्धांतों की बातों को सर्वोपरि मानते हैं। प्रेम के क्षेत्र में अपकीर्ति ही मिलती है। गृहस्थ जीवन से ये संतुष्ट नहीं रहते। असंतुष्टता गृहस्थ जीवन से इनको रहती है। जीवन में कई बार उत्थान और कई बार पतन इनके जीवन में होता रहता है। मित्रों, मकर राशि के नेचर स्वभाव संबंधी वीडियो अवश्य आप लोगों को पसंद आई होगी। लाइक शेयर अवश्य करें। अगली वीडियो के साथ पुनः आप लोगों से मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।